फैक्ट नंबर 3। दोस्तों, क्या आपको पता है कि ट्रेन के डिब्बों का रंग नीला या लाल क्यों होता है, जबकि हम सभी जानते हैं कि पीला रंग दूर से दिखाई देता है और इसीलिए बस और टैक्सी का रंग पीला होता है। अब सवाल ये है कि बहुत सारे एक्सीडेंट ट्रेन की पटरियों पर भी होते हैं, तो ट्रेन का रंग पीला क्यों नहीं होता, जबकि नीले और लाल रंग का क्यों होता है? क्या दोनों तरह के बोगियों में कोई अंतर होता है? तो आइए जानते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि ट्रेन के नीले और लाल रंग के डिब्बों का निर्माण कहाँ किया जाता है। आपने ध्यान दिया होगा कि ट्रेन के डिब्बों का रंग या तो नीला होता है या फिर लाल होता है। नीले रंग के डिब्बों में हम सभी यात्रा करते हैं और दूसरे कोच लाल या सिल्वर रंग के होते हैं। सरल जवाब यह है कि नीले रंग के कोच को इंटीग्रल कोच फैक्ट्री में बनाया जाता है, इसलिए इसे इंटीग्रल कोच के नाम से भी जाना जाता है। और लाल या सिल्वर रंग को लिंक हॉफमैन बुश यानी LHB कहा जाता है। अब ट्रेन के नीले और लाल रंग के डिब्बों में क्या अंतर होता है? तो LHB कोच का प्रयोग हाई स्पीड के लिए किया जाता है, जैसे शताब्दी एक्सप्रेस, गतिमान एक्सप्रेस और राजधानी एक्सप्रेस, जिनका सामान्य स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा से 200 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इसके ऑपोजिट नीले रंग के कोच का उपयोग मध्यम गति की ट्रेनों के लिए किया जाता है, जिसका सामान्य स्पीड 70 किलोमीटर प्रति घंटा से 140 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इतनी स्पीड में ये दोनों कोच आसानी से यात्रियों को मंजिल तक पहुंचा देती है। अब जानते हैं कि ट्रेन के नीले और लाल रंग के डब्बों में सबसे खास बात क्या होती है। तो LHB यानी लिंक हॉफमैन बुश के डब्बे आसानी से पटरी से नहीं उतरते और ये एल्यूमिनियम तथा स्टेनलेस स्टील एंटी टेलीस्कोपिक सिस्टम के द्वारा बनाए जाते हैं। अगर हम ICF कोच के बारे में बात करेंगे तो इसमें बनने में माइल्ड स्टील का प्रयोग होता है और ये कोच बड़े झटके भी आसानी से झेल लेते हैं, जिसकी वजह से एक्सीडेंट के चांसेस बहुत कम हो जाती है। जबकि LHB कोच को जल्दी रोकने के लिए डिस्क ब्रेक का प्रयोग करना पड़ता है। अगर दोनों कोच की व्हील की बात करें तो HLB का व्हील ICF कोच से छोटा रखा गया है। इससे अधिक स्पीड पर ट्रेन को बैलेंस रखकर दुर्घटनाओं के चांसेस को डिक्रीज किया जा सकता है। HLB कोच को 5 लाख किलोमीटर चलने के बाद रिपेयर की ज़रूरत पड़ती है, जबकि IFS कोच में 2 से 4 लाख किलोमीटर चलने के बाद इनको रिपेयर की ज़रूरत पड़ती है। फैक्ट नंबर 2। आपने अक्सर देखा होगा कि जब कोई बस या ट्रक अचानक से ख़राब हो जाती है या फिर बंद पड़ जाती है तो उसे धक्का देकर स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं और अधिकतर वाहन स्टार्ट हो जाते हैं। अब सवाल ये है कि क्या ट्रेन को भी धक्का देकर स्टार्ट किया जा सकता है? तो दोस्तों, शायद आपको सुन के हैरानी होगी कि जी हाँ, मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर में 12 जून 2015 में घटी एक घटना कुछ इसी तरह है। आइए जानते हैं। कैलारस से सबलगढ़ की ओर जाने वाली पैसेंजर ट्रेन का इंजन अचानक से गर्म हो जाने के कारण बंद पड़ गई। इंजन बंद पड़ जाने से रेलवे क्रॉसिंग पर आकर ट्रेन रुक गई। इसके कारण चक्का जाम की स्थिति उत्पन्न हो गई। यात्रियों ने काफ़ी देर तक रेलवे से आने वाली हेल्प का वेट किया, लेकिन DRM की ओर से कोई मदद नहीं भेजी गई। अंततः यात्रियों ने फैसला किया कि वह खुद कोशिश करेंगे। निश्चित रूप से ये इतिहास में रिकॉर्ड होने वाली घटना है। इसके बाद सभी यात्री ने ट्रेन से नीचे उतरे और ट्रेन को ठीक उसी प्रकार धक्का देने लगे जैसे कि हम बस या ट्रक को धक्का देते हैं। ट्रेन को मानव शक्ति की मदद से कुछ मीटर दूर धकेला गया और इस मानव शक्ति के प्रयास से ट्रेन का इंजन स्टार्ट हो गया। आप ये जो फोटो देख रहे हैं, ये उसी घटना का है। फैक्ट नंबर 1। हो सकता है आपके सफ़र के दौरान आपके मन में भी सवाल आया हो कि ट्रेन में कितने गियर होते हैं और वे 1 लीटर डीजल में कितनी चलती है। आज हम आपको बताते हैं इसी सवाल का सही जवाब क्या है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को दबा दीजिएगा। इसके लिए मैं आपको आज एक बोनस फैक्ट भी बताऊंगा। तो बोनस फैक्ट है कि आपने अक्सर देखा होगा कि जो ट्रेन काफ़ी समय तक खड़ी रहती है, वो स्टेशन में खड़ी रहती है, लेकिन उसका इंजन बंद नहीं होता, उसका इंजन चालू ही मिलेगा। आखिर क्यों ट्रेन के इंजन को ज़्यादातर स्टार्ट रखा जाता है? इसी सवाल के जवाब में लोको पायलट ने बताया कि यदि किसी ट्रेन का इंजन बंद कर दिए और उसे फिर से चालू करें तो उसमें लगभग 25 लीटर तेल खपत होती है, जबकि यदि ट्रेन 1 किलोमीटर चले तो उसमें करीबन 15 लीटर तेल लगता है। ऐसे में इंजन को बंद करना बेहतर विकल्प नहीं है। अब भारतीय रेल में बिजली से चलने वाली इंजन आ गए हैं, लेकिन आज भी भारत में सैकड़ों ट्रेन डीजल की इंजन है। ट्रेन की एवरेज की बात करें तो 12 डिब्बों की एक पैसेंजर ट्रेन 1 किलोमीटर चलने में 6 लीटर डीजल खा जाती है। इसका कारण यह भी है कि वह जगह जगह रुकती है, इसे ब्रेक लगाने पड़ते हैं और फिर चलना पड़ता है, जिससे तेल की खपत ज़्यादा होती है। वहीं किसी एक्सप्रेस में लगे डीजल तेल की बात करें तो कम जगह रुकती है। लिहाजा एक्सप्रेस ट्रेन की बात करें तो एक्सप्रेस ट्रेन 1 किलोमीटर चलने में करीब 4.5 लीटर डीजल खपत करती है। अब बात करें ट्रेन के गियर की तो भारतीय रेल के हर इंजन में 32 गियर होते हैं, जिन्हें ड्राइवर स्पीड के अनुसार बदलता रहता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।